हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज आम दिज वीकेंड जेहेतु थिला प्लान कलु कि बाहर को लंच जावाई, तो से आम केउझर श्री रेस्टोरेंट आसी पहुँचीगलु। बहुत सुंदर होता रेस्टोरेंट। फर्स्ट टाइम आम ये आसलु, तो पहुँचला फोटो फोटो उठेलु। आउ स्टार्टर रे मसला पापड़ ऑर्डर कलु। आउ किसी बेसी ऑर्डर कलुनी बिकज भोक जो जोरे लगुला। तो मेन ने जेहेतु मत मोर माछ बहुत फेवरेट, से मो स्टीम राइस आउ फिश करी सेटा पुणी दैट भी इन होम स्टाइल। एक्चुअली भी होम स्टाइल ही थिला, मसला बहुत कम थिला, बहुत बढ़िया टेस्ट थिला। एंड एज यू नो हस्बैंड तो वेजिटेरियन, तो से बटर नान आउ पनीर पनीर किसी आइटम ऑर्डर कले। आम खाई रिटर्न कलु। रिटर्न कला बेले भाविलु कि घर को एत शीघ्र न जाकि कौड़े टे पाखक जीवु। आम जो खाऊलु ताठू ओनली 5 किलोमीटर्स रे थिला सान घाघरा वाटरफॉल। जेहेतु मुझे जाई नथिली से आम बाहरी गलु वाटरफॉल देखापी। फर्स्ट तो गाड़ी पार्किंग कलु, देन एठी देखि पारथबे बढ़िया है जगटा। ये स्टाच्यू अच्छी, शिवंकर स्टाच्यू गोटे अच्छी, देन पार्क अच्छी, पिला खेलने भी अच्छी। देन ता सहित फोटो फोटो उठाई भल सीनेरी होती। किंतु खरा गरम को टायर्डनेस भी एते थिला कि इच्छा नथला एमती ठिया होइकि सिटी आउ किछि फोटो फोटो क्लिक करिया पे। बस ओनली एम कि जाई वाटरफॉल देखिबार अछि, जेतु मते बहुत ही पसंद था वाटरफॉल। बट सरप्राइजिंगली वी केम टू नो कि सिटी आमे कौन पानी को टच कर पारिबनी, पानी गाधे मना। तो झरना खाली देखिकी ही आसलु। इवन इफ से पानी की भी मु टच ही कर पारलिनी। बहुत डिस्टेंस रे तार चारिपटे बाउंड्री टाइप रो करे देथिले। देन आम रिटर्न कर आसलु। बहुत टायर्ड हो जाइए कहीं 85 प्लस स्टेयर चढ़ी गला पर ही आम जो सॉरी वाटरफॉल पाखे पहुँचलु। देन रिटर्न कला बेले आमर जेहेतु किसी ग्रोसरीज किनार था, से आम रिलायंस पहुँचलु। ग्रोसरीज किनी रिटर्न करूँ। थैंक यू।